बच्चों की खांसी के लिए एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन इपिकॉक। समटाइम्स ऐसा होता है कि बच्चों को फ्लू हो जाता है और फ्लू होने के बाद क्रॉनिक कफ हो जाती है, बहुत ज़्यादा खांसी रहती है और इस खांसी की वजह से चेस्ट के अंदर म्यूकस बलगम की आवाज़ रहती है और बच्चे इसको निकालने के लिए वॉमिट करने की कोशिश करते हैं और इस वजह से उनका सांस रुक रहा होता है। अगर इस तरह की खांसी है और जो म्यूकस है वो निकल नहीं रहा तो इसके लिए इपिकॉक बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। 30 पावर के अंदर दिन में एक बार 2 ड्रॉप्स 1 टीस्पून में ऐड करके दें बच्चे को। कुछ दिन इसकी डोजेज़ आप रिपीट करें, बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है।